हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल केयर फॉर यू। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपको रात को सोते हुए बहुत ज़्यादा खांसी होती है, बलगम वाली खांसी हो गई है, सूखी खांसी हो गई है, या फिर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गया है, या तो फिर आपके घर में छोटे बच्चे हैं जिनको सर्दी जुकाम रहता है हर टाइम, या फिर खांसी रहती है, या तो फिर जो बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे हैं जो दूध पीते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गया है या खांसी हो गई है, जिससे कि बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ, अगर आप इस रेमेडी का यूज़ करते हैं तो आपके सीने में जितना भी कफ जम गया है, या फिर आपको सूखी खांसी है, बलगम वाली खांसी है, या फिर आपको सर्दी जुकाम हो गया है, तो उन सभी प्रॉब्लम्स में आपको ये बहुत ज़्यादा राहत दिलाएगा। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है और आप इसको बनाकर रख भी सकते हैं 10 से 15 दिनों के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें बस 2 ही चीज़ें चाहिए, लौंग और काली मिर्च। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 6 से 7 लौंग लिए हैं और 10 से 12 काली मिर्च ली है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें ये 2 चीज़ें चाहिए और जो अगली चीज़ चाहिए वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो चलिए पहले हम इसे बनाकर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इन दोनों चीज़ों को हमें तवे पर थोड़ा सा गर्म करना है, थोड़ा सा इसे हमें भून लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक तवा लिया है, आप चाहे तो पैन ले सकते हैं, स्टील का ले सकते हैं, नॉन स्टिक ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं। और अब हमें इसमें काली मिर्च और लौंग को डाल देना है। अब फ्रेंड, हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे और इसको चलाते हुए भून लेंगे। जैसे ही ये भून जाएगा वैसे ही हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। जैसे ही इसका थोड़ा कलर चेंज होगा तो हमें फटाफट इसको निकाल लेना है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा हमको इसको नहीं जलाना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसकी क्वांटिटी बहुत कम ली है। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ज़्यादा बना सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप इसको रोज़ उनको दे सकते हैं। अब इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब मैं इसको निकाल के इसको अच्छी तरह से पीस लूँगी। आप चाहे तो इसको ठंडा भी पी सकते हैं या चाहे तो आप इसको गर्म भी पी सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी रेमेडी बनकर तैयार हो गई है। इसको मैंने बारीक पीस लिया है। आप सब तो जानते ही हैं फ्रेंड्स कि काली मिर्च हम सबके लिए कितनी ज़्यादा अच्छी रहती है। ये हमको सर्दी, खांसी, गले में दर्द सभी चीज़ों से ये आपको छुटकारा दिलाएगी। ये हमारे गले के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती है क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होती है। इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि आपके इम्यूनिटी सिस्टम को काफ़ी ज़्यादा मजबूत करते हैं और खांसी और कफ से बचाते हैं। और जो खांसी से आपके गले में दर्द होता है, ये बहुत ही जल्दी उस दर्द को भी ठीक कर देता है और इसके साथ ही ये बलगम को भी पूरी तरह से निकाल देता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे लेना कैसे है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके घर में 1 या 2 महीने का बच्चा है तो देखिए आपको इसमें इतनी सी मात्रा लेनी है, यानी कि ये 1 चुटकी से भी थोड़ा सा कम ही लेना है। आपको 1 चुटकी से थोड़ा सा कम लेकर आप थोड़े से शहद में डालें और शहद को थोड़ा सा गुनगुना कर लें। फ्रेंड्स, ध्यान रखिए कि आपको शहद प्योर लेना है। आप चाहे तो इसको डाबर का ले सकते हैं या पतंजलि का भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको आपको 1 चुटकी से भी कम लेना है। 2 महीने या फिर 1 महीने के बच्चे के लिए भी आपको हल्का सा शहद को गुनगुना करके उसमें ये मिक्स करके सुबह शाम अगर ये आप अपने बच्चे को चटाते हैं तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको अगर आप शहद में ये मिक्स करके देते हैं तो वो आराम से इसको चाट लेते हैं, तो उनको सर्दी जुकाम और खांसी नहीं होगी। और अगर बच्चे को कफ हो गया है सर्दी की वजह से तो वो भी आराम से दूर हो जाता है। अगर आपका बच्चा 1 साल का या 2 साल का है तो आप इसको 2 चुटकी दे सकते हैं सुबह शाम। काली मिर्च थोड़ी सी कड़वी होती है, इसलिए आप काली मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रख सकते हैं और लौंग की मात्रा आप इसमें थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। और अगर फ्रेंड्स आप ये रेमेडी बनाकर रख लेते हैं तो अगर आपके छोटे बच्चों को सर्दी खांसी होती है तो आप उन्हें ये सुबह शाम देते हैं तो उनको सर्दी खांसी जैसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है।
साथ में ही अगर उनको बलगम का प्रॉब्लम है या निमोनिया का प्रॉब्लम है वो भी बिल्कुल दूर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह की रेमेडी बनाकर आपको ज़रूर स्टोर करनी चाहिए। और फ्रेंड्स अगर आपके घर में बड़े हैं या आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग हैं और आप उन्हें ये देना चाहते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। 4 चुटकी यानी कि आधा चम्मच, एक छोटा चम्मच आधा भर के। आप इसे शाम को भी दे सकते हैं और सुबह भी दे सकते हैं, लेकिन आपको एक बात का ख्याल रखना है कि आपको इसे शहद के साथ ही देना है। शहद को हल्का सा गर्म कर लीजिए, फिर आप इसे शहद में मिलाकर दे सकते हैं। अगर आप बड़े बुजुर्ग या आप खुद के लिए बना रहे हैं ये रेमेडी तो आप इसको 2 चम्मच शहद में मिला के दे सकते हैं। अगर आप ये छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो 1 छोटा चम्मच शहद का उनको साथ में दे सकते हैं। अगर आप इसे 1 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, 5-6 महीने के बच्चों को दे रहे हैं तो आप आधा चम्मच छोटा शहद दे सकते हैं उसमें मिलाकर। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा असर करता है। बहुत सारे लोगों को खांसी उठती है रात में सोते हुए और वो सो नहीं पाते हैं रात को, तो ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है आपके लिए। अगर आप इसे रात को खा के सोते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा दुगना असर करेगा ये आप पर। और अगर आपको कफ है तो, और कफ की वजह से आपको रात में नींद नहीं आती है, और अगर आप रात को इसे लेते हैं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इससे आपको कभी भी कफ नहीं होगा। और आपको रात में अगर नींद नहीं आती है खांसी की वजह से तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये आप इन सभी प्रॉब्लम से आपको ये छुटकारा दिलाएगा। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है फ्रेंड्स, इसको बना के आप ज़रूर रखें। चाहे छोटे बच्चे हो, बड़े बुजुर्ग हो या हम ही क्यों ना हो, ये हम सब ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं ताकि अगर हम कोई भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली न्यू और इफेक्टिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय, टेक केयर, सी यू सून एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।